इस चीज ने मेरा दिमाग हिला कर रख दिया। इस वीडियो को देखो। इस वीडियो में जब ये लेडी अपने कार के साथ रुकी होती है तो पानी नॉर्मली बहता हुआ दिखाई देता है, पर जैसे ये लेडी अपनी कार चलाती है तो पानी अचानक से रुक जाता है। और ऐसा नहीं है कि ये चीज बस एक ही बार होती है, बल्कि ये लेडी जितने बार भी अपनी कार रोकती है तो पानी बहने लगता है और कार चलाते ही पानी अचानक से रुक जाता है। भाई इस अजीब से फिनोमेनन को देखकर कुछ लोगों ने बस एक ही चीज कही, ये मैट्रिक्स में होने वाला एक ग्लिच है। पर रियलिटी में ये कोई ग्लिच व्लिच नहीं, बल्कि एक बहुत बड़ा धोखा है हमारी आंखों का। दरअसल इस फिनोमेनन को कहते हैं पैरेलैक्स इफेक्ट, जिसमें जब दो चीजें बिल्कुल कांस्टेंट स्पीड के साथ सेम डायरेक्शन में चलती हैं, तो वो चीजें मोशन में होने के बावजूद भी उन्हें देखकर ऐसा लगता है कि मानो वो चीज रुकी हुई हो। जैसे इस प्लेन को ही देख लो, इसे देखकर ऐसा लग रहा है कि मानो प्लेन को किसी ने हवा में टांग दिया हो। लेकिन ये भी पैरेलैक्स इफेक्ट का ही कमाल है और ऐसा नजारा कई प्लेन के साथ होते हुए देखा जा चुका है।